अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपके साथ हैदर अली शाह और आप देख रहे हैं चैनल एनिमल लवर्स पाकिस्तान। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि बहुत से भाई इस वक्त मुझसे पूछ रहे हैं कि बकरों को खांसी हो रही है, नज़ला हो रहा है, तो उसके लिए कोई हल बताएं, देसी इलाज बताएं। तो मैंने सोचा एक वीडियो बीच में बनाता चलूँ आप लोगों के लिए। वीडियो पूरी आखिर तक देखिएगा, क्योंकि दूसरा फार्मूला जो मैं बताऊँगा ना, ये पहला फार्मूला है जिन बकरों को नया नया ज़्यादा ये प्रॉब्लम हुआ उनके लिए। लेकिन जिनको चलता हुआ आ रहा है और आपको लगता है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, सीना जकड़ा हुआ है, मैं आपको ये भी बताऊंगा बकरे का सीना चेक कैसे करते हैं इस वीडियो में, कि अगर इसका सीना ख़राब है नहीं है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। अच्छा, एक बात याद रखिएगा, दूसरा फार्मूला जब मैं बता रहा हूँ तो उसको पूरा देखिएगा, क्योंकि उसमें कोई गलती हुई तो मैं गारंटी नहीं लूँगा, सही है, क्योंकि उसमें गलती का अंदेशा है थोड़ा सा, वो मैं उसी वक्त बताऊँगा क्या प्रॉब्लम है। अच्छा, इस फार्मूले में आपने जो लेना है, जो नॉर्मल खांसी हो रही है बकरे को, अचानक सर्दी ऐसे नॉर्मल, वो आपने लेना है ये आधा कप से थोड़ा सा कम पानी, सही है। आप देख रहे हैं नॉर्मल पानी है पीने वाला, आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लिया है मैंने ये, और मैंने इसमें ये डाल दिया, सही है, गर्म होने। अभी आप देख सकते हैं दोस्तों, ये पानी हो रहा है गर्म, सही है। अब जब ये गर्म हो जाता है तो मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या डालना है। ये देख सकते हैं दोस्तों आप लोग, सही है। ये मैंने सिरप ले लिया है और बताता हूँ आपको कौन सा सिरप है, पहले देख लें आप बनता किस तरह है। ये आपने 1 चम्मच डालना है इसमें पानी में, सही है। और ये आपने डालना है 2 चम्मच, सही है। ये 2 चम्मच पानी में मैंने डाल दिए, सही है। गर्म पानी जो मैं कर रहा था पहले से, उसमें मैंने 2 चम्मच डाल दिए। अच्छा, अब इसको कितनी देर पकाना है ये मैं आपको बताता हूँ। जितनी देर में ये पक रहा है मैं आपको ये बताता हूँ कितनी देर पकाना है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता हूँ ये है क्या, सिरप कौन सा है। इंडिया, पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में ईज़िली अवेलेबल है ये। बहुत बड़ी कंपनी है, कंपनी का नाम ये आ गया आपके सामने, करशी का, सही है। और ये शरबत जो है वो है ये करशी का लाल शरबत, सही है। ये देख सकते हैं आप लोग, इसको पूरा इंडिया पाकिस्तान सब जगह अवेलेबल होगा। ये ज़्यादा महंगा भी नहीं है, बहुत सस्ता है और इंसानों के लिए होता है, जानवरों पे बहुत अच्छा काम करता है। क्योंकि मैं इस्तेमाल करता हूँ, मैं इस्तेमाल कर भी चुका हूँ पहले। तो इसको इस तरह से अगर आप इस्तेमाल करेंगे ना तो बहुत बेस्ट होगा, सही है। आपने क्या करना है, इसको पका लेना है। अच्छा, पकाना कितना है, ये नहीं कि आप इसको पकाने रख दें और चाय की तरह पकाते रहें, इसको जोश देना है पानी में, जोश, सही है, कि पानी में इसका उबाल आ जाए पहला, बस एक पानी में उबाल आते ही फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है। आपने निकाल लेना है इसको किस तरह से, सही। कि इसमें जैसे मैंने आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाला ना, तो बस ये आधा कप रह जाए, थोड़ा सा पानी इसका उड़ जाए, तो इतना पकाना है बस इसको, जैसे चाय में उबाल आ जाता है। अब उबाल आता है तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं, मैंने इसको तकरीबन 1-1.5 मिनट ही पकाया है और इसमें ये देखें उबाल आना शुरू हो गया, सही है। तो ये जैसे ही इसमें उबाल आ जाए, एक जैसे ये इसके बबल्स उठ रहे हैं इसके ऊपर, वो बबल्स जैसे ही आपको लगता है उठने लगे और पानी अच्छी तरह गर्म हो गया और जज्ब हो गया उसमें शरबत पूरा, तो आपने ये चूल्हा इसका कर देना है बंद, सही। और आपने इसको ये इस तरह से उठा के किसी भी चीज़ में आपने इसको कन्वर्ट कर लेना है, सही। ये आप लोगों को दिखा दूँ, ये देख सकते हैं आप लोग, पूरा आधा कप, सही। इसको आधा कप बना लिया है मैंने। और किसी भी सिरिंज से, सही है दोस्तों, किसी भी सिरिंज से और किसी भी बोतल से डाल के, ऐसा इतना गरम गरम नहीं, थोड़ा सा ठंडा हो जाए ये, इतना हो नॉर्मल निम गरम कि आप पी सकें, नॉर्मल इंसान पी सके, तो आपको लगे हाँ यार ये हम पी सकते हैं, तो आप इसको डालें बकरे को। और ये आप खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत बेहतरीन चीज़ है, मैं भी करता हूँ। और बकरों को आप पिला के देखें, इंशाल्लाह 3 दिन पिलाएं, चौथे दिन खांसी अगर हो गई तो मेरा नाम बदल दिएगा आप, सही है। और अगर आपके बकरे को ये खांसी है जो अक्सर हो जाती है नॉर्मली, सही है, और अगर आपके बकरे को वो खांसी है जो नॉर्मली उसको चलती रहती है, कभी ख़त्म ही नहीं होती, हर वक्त खांसता रहता है वो, तो उसके लिए जो फार्मूला है ना दोस्तों, वो मैं आपको अभी आगे वीडियो में बताऊंगा। और बकरे को मैं अभी बताता हूँ आपको कि चेक किस तरह किया जाता है कि इसका सीना ख़राब है या नहीं। तो दोस्तों, ये हमारे शेरा भाई खड़े हैं आप लोगों के सामने, और देखिए माशाल्लाह से फिर से जिन भाइयों ने देखा था बोला था यार ये फिर ख़त्म हो गया, बहुत बीमार हो गया था यार बीच में, मैंने जब इसकी वीडियो बनाना छोड़ दी थी, बड़ा अफसोस होता मुझे, मेरा बकरा बिल्कुल ख़त्म हो गया था। अब वापस अपनी उस पर आया है माशाल्लाह मेरी जान। तो अब ये है कि अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपका बकरे का किस तरह चेक करते हैं, सीना जकड़ा हुआ तो नहीं है, खांसी तो ज़्यादा नहीं है उसको। कभी ये टिप आप लोगों के काम भी आएगी जब आप कभी वो ख़रीदने जाएंगे, बकरा ख़रीदने जाएँ, जानवर ख़रीदने जाएँ, भेड़ा ख़रीदने जाएँ, तो ये टिप आप लोगों के काम आएगी। देखें आपने क्या करना है,
आप लोगों ने ये करना है कि इसके सीने पे जानवर के, ये सीना है, हाथ लगाया आपने और ये इस तरह से देख रहे हैं, ये बहुत जान लगा के हाथ मारना है ये चीज़। तो आप सीने पे इसके जान लगा के हाथ मारेंगे ना, सही है, इतने में तो खांस जाता है अच्छा खासा जानवर। खैर अब जब आप इसके सीने पे यूँ हाथ मारेंगे ना सही से, कभी भी जानवर खरीदने जाएँ अच्छे, ये उस्तादों का फॉर्मूला है कि इस जानवर के सीने पे हाथ मार के देखें, अगर जानवर बीमार होगा ज़रूर खांसना शुरू कर देगा, सही है। और सही है, इस तरह से आप चेक कर सकते हैं आपके बकरे का जकड़ा हुआ तो नहीं है सीना, और उसको सांस की प्रॉब्लम तो नहीं है खुदा ना खास्ता, या उसको किसी और तरह की प्रॉब्लम तो नहीं है। क्योंकि जब आप यहाँ पे हाथ मारते हैं ना, ये आपको अंदाज़ा हो रहा होगा मेरी आवाज़ से कि मैं टिका के हाथ मार रहा हूँ, सही है, आप लोगों को दिखाने के चक्कर में बस। तो ये लाजमी आप चेक कर लें कि अगर ये खांसता है ये करने के बाद, तो समझ लें कि जानवर में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, या उसको खांसी की तकलीफ़ है, या बुखार वगैरह है, अंदर से कमज़ोर है जानवर, सही है। खांसने लगेगा, आप करके देख लीजिएगा, जिस बकरे को खांसी हो उसके सीने पे हाथ मारिएगा, वो ज़ोर से खांसेगा एक बार मारने पे ही, सही है। तो ये आपने ज़रूर करना है, सही है। और अपने जानवर से दोस्तों प्यार ज़रूर करें, 10-15 मिनट रोज़ आधा घंटा उसके पास बैठे हैं, सही है, उसको प्यार करें, उसको हाथ लगाएं, ताकि उसको भी एहसास हो आपका, और आपको भी मज़ा आए जानवर पालने में, सही। तो अब दोस्तों मैं आपको अपना दूसरा फार्मूला बताता हूँ कि दूसरा फार्मूला क्या करना है। चलो भाई शेरा भाई, फिर बाद में मिलते हैं आपसे। तो दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप लोगों ने बकरे का सीना चेक करना है। अब जो मैं आपको चीज़ बताने जा रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा देख लीजिएगा, ध्यान भी दिएगा थोड़ा सा किस तरह मैं बना रहा हूँ, किस तरह से इसको रख रहा हूँ। अच्छा, इसमें मैं जो चीज़ें मिलाऊंगा वो आखिर तक देखनी है आपने। और ये देख सकते हैं आप लोग, अभी मेरे पास है 1 कप पानी, सही है। मैं इसको इस तरह, ये जैसे पहले डाला था हमने पतीली में डाल रहा हूँ, 1.5 कप हमने पानी लेना है। मैं थोड़ा सा और पानी ले लूँ, तो ये मैंने आधा कप और पानी ले लिया, ये देखें इस पानी में मैंने डाल दिया, सही है। और चूल्हे को मैंने कर दिया तेज़, थोड़ा सा पानी उबलने के लिए इंतज़ार करने, सही है। अच्छा, जब ये पानी उबल जाए तो मैं आपको दिखाता हूँ आगे क्या करना है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप लोग, अब जो है इसमें साइडों में इसके बबल्स आना शुरू हो गए पानी के, सही है। तो मैं इसमें डालूँगा पहली चीज़ अपनी जो मैंने डालनी है, ये देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, ये पहली चीज़ है, ये आप सब समझ गए होंगे क्या चीज़ है। ये फोकस कर लेता हूँ थोड़ा सा इस पर, ये देखें आप लोग, ये है अजवाइन दोस्तों, जो मैं डालता हूँ। अजवाइन, गुड़, अजवाइन, मेथी दाने वाला फार्मूला जो मैं बताता हूँ आपको, अजवाइन, ये वो अजवाइन है। ये आपने डालनी है इसमें 2 चम्मच, सही है। ये आपने इस तरह से लेके, ये देख सकते हैं आप लोग, ये आपने इसमें 2 चम्मच अजवाइन डाल लेनी है, और इसको फिर पकने रख देना है थोड़ा सा। जब इसमें अजवाइन में उबाल आने लगे तो मैं बताता हूँ दोस्तों इसमें क्या ख़तरा है, ये भी आपको बताता हूँ, क्योंकि मैंने पहले वीडियो बनाते में भी कहा था कि इस फार्मूले में थोड़ा सा ख़तरा है। वो ख़तरा भी मैं आपको बताऊँगा कि इसको देना किस तरह है, क्योंकि इसको आपको एहतियात से देना होगा, खुदा ना खास्ता ऐसा कुछ ना हो जाए कि बकरे की कोई प्रॉब्लम हो जाए उसको। तो ये वीडियो आप एंड तक देखिएगा ताकि आपको पता चले किस तरह से देना है। तो ये थोड़ा सा उबाल आ जाए, फिर मैं इसमें दूसरी चीज़ डाल के दिखाता हूँ आप लोगों को। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसमें काफ़ी अच्छी तरह से उबाल आ रहा है, और अब उबाल के दरमियान जब हम देखेंगे पानी का कलर चेंज हो गया, येलो हो गया, उसमें अब हम डालेंगे ये अदरक, सही है। 1 स्पून है तकरीबन, इतनी छोटी डली है, इतनी बड़ी डली आपने अदरक की लेनी है, और अच्छी तरह काट लेना है उसको, और उसको आपने इसमें कावे में डाल देना है, सही है। और इसको अच्छी तरह से पकने देना, ये अदरक घुल जाएगा पानी में, सही है। काफ़ी हद तक ये अदरक घुल जाएगा, थोड़ा बहुत रह जाए मसला नहीं है, लेकिन आप देखेंगे इसको काफ़ी हद तक ये घुल जाना चाहिए अदरक, समझ रहे हैं। ये देखना है, ये देखें पानी का कलर भी बिल्कुल चेंज हो चुका है, पानी का कलर जैसे था वैसा नहीं है, अब येलो हो गया, क्योंकि इसमें अजवाइन ने अपनी जो तासीर है वो छोड़ दी है, सही है। क्योंकि सीने की जो जकड़ है ना दोस्तों, ये पानी से ही उतरती है। लाल शरबत जो है वो काफ़ी बेहतर है। खांसी हो रही है अगर आपके बकरे को 2-4 दिनों से हो गई है अचानक, तो आप उसको दें, बेहतरीन है, और कंटिन्यू भी दे सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं, उससे कोई नुकसान नहीं है। अच्छा, ये जो आइटम है ये देसी जो होता है ना, उस्तादों का फार्मूला है, ये जो उस्ताद लोग देते हैं। तो ये मेरे उस्ताद ने मुझे बताया कि ये फार्मूला आप बताओ, क्योंकि खांसी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं आप लोगों के कि बकरे को खांसी का इलाज बताएं, सीना जकड़ गया, खांसी हो गई, तो उसके लिए ये बहुत बेहतरीन है। ये बुखार में भी बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन ये ज़्यादातर दोस्तों जो ठंड की खांसी होती है ना उसमें दिया जाता है, सही। लाल शरबत आप कोई सी भी खांसी में दे सकते हैं, ये ज़्यादातर ठंड की खांसी में, या आपको लगे बकरे का सीना जकड़ गया है किसी वजह से, उसमें तो इतना कारआमद है कि अगर आप इसको 1 दिन छोड़ के 1 दिन दें, रात में किसी भी वक्त दें, अगर आप लोग दिन में जिस टाइम मिले आपको 24 घंटों में 1 दफ़ा, तो आप देखेंगे कि कितना फ़र्क पड़ता है जानवर पे। अब आप देख रहे हैं कि ये इसने अच्छी तरह से उबलना शुरू कर दिया है, ये देखें,
सही है। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके साथ क्या करना है जिससे बकरियों को कोई नुकसान ना हो, और इसमें आखिरी चीज़ जो रह गई है इसकी वो क्या डालनी है। तो दोस्तों ये आप लोग देख सकते हैं ये अच्छी तरह पक गया है। तो अब इसको क्या करना है आपने, अब इसको आपने छान लेना है। सही है कि इसमें से सबसे मेन चीज़ जो है, जब आप इसको अगर इसमें मैं एक चीज़ और डालूंगा, ऐड करूँगा कि कप में डाल के दिखाऊंगा। अच्छा, अगर आप इसको डायरेक्ट पिलाएंगे ना, जो मैं बोल रहा हूँ नुकसान, तो इसमें छोटे छोटे ये जो ज़र्रात है ना अजवाइन के, ये खुदा ना खास्ता बकरे की सांस की नाली में या मुंह में कहीं ऐसी जगह फंस सकते हैं जहाँ पे उसको नुकसान होगा। सही है। तो आपने इसको अच्छी जगह अच्छी तरह पका लेना है कि इसमें अदरक का और अजवाइन का जो सारा अर्क है वो इसमें अच्छी तरह आ जाए। उसके बाद आप इसको बेहतरीन तरीके से छानना है, 2 दफ़ा छानना पड़े 3 दफ़ा छानना पड़े, कोशिश करें कि अजवाइन के इसमें जो ज़रात हैं वो ना मौजूद हों। सही है, ये लाजमी एहतियात करिएगा। अब मैं आप लोगों को छान के दिखाता हूँ। चलो, मेरा एक हाथ जो है मोबाइल में बिज़ी है, कोशिश करता हूँ आप लोगों को दिखाऊँ। तो ये देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, मैंने इसको अच्छी तरह से छान लिया है, और ये देख सकते हैं आप लोग, ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा कि इसमें मैंने कोशिश करी है किसी भी तरह से अजवाइन का ज़र्रे ना मौजूद हों। थोड़े बहुत हो तो मसला नहीं है, अदरक के तो इसमें मौजूद होंगे क्योंकि अदरक पिस जाती है तो गर्म पानी में, तो उसके ज़रात आपको नज़र आएंगे येलो से, तो उसका कोई इशू नहीं है। अच्छा, अब आपने क्या डालना है इसमें वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अब ये देख सकते हैं आप लोग क्या चीज़ है, ये है बहुत ईजीली मिलने वाला शहद। सही, तो ये शहद मैं इसमें मिला रहा हूँ। 2 चम्मच आपने अच्छी तरह से इसमें शहद जो है वो आपने इसमें मिक्स कर देना है तरीके से, बिल्कुल। सही है, कमी नहीं हो, शहद कोशिश करें लेगनीज़ का हो, अच्छा वाला कंपनी का। जितना अच्छा शहद होगा उतनी अच्छी आपकी जो है वो प्रिपरेशन होगी इसकी। सही, जो मैं इसमें शहद मिला देता हूँ थोड़ा सा और। सही, 2-2.5 चम्मच आपने इसमें शहद डालना है, इससे इसकी थोड़ी सी तुर्ज भी कम हो जाएगा, और शहद की जो तासीर है वो आपको, अदरक और शहद मिलके तो बेहतरीन खांसी के लिए कावा बनता है, तो हमें पता ही है। घर में भी किसी बड़े बूढ़े को आप पूछोगे, किसी बुज़ुर्ग से पूछेंगे तो उनको पता होगा कि कैसा कावा होता है ये। अच्छा दोस्तों, अभी हमारे पास जो है कावा हो गया तैयार, ये आप देख सकते हैं। इसमें मैंने मिक्स करा है अजवाइन 2 चम्मच। सही है, तकरीबन इतनी बड़ी डली अदरक की और 2 चम्मच शहद, ये आपने इसमें अदरक को मिलाना है और इसको अच्छी तरह छान लेना है, कोई भी ज़रात इसमें मौजूद ना हो, ये आपने कर लेना है। और इंशाल्लाह इसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद जब नीम गर्म रह जाए तो बकरे को 24 घंटे में किसी वक्त आपने दे देना है। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे 1 हफ़्ते में 3 दफ़ा दें आप इसको, 1 दिन छोड़ के 1 दिन या 2 दिन छोड़ के, तो आप इसका फ़र्क देख लेंगे आप लोग कि कैसा आता है फ़र्क इसका। और कोई बात पूछनी हो, कोई बात बतानी हो तो ज़रूर कमेंट करें। सही है, व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको दे दिया है, उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे। और फिर आप फेसबुक चैनल लाइक करें, पेज एनिमल लवर्स पाकिस्तान के नाम से। और कोई बात अच्छी बुरी लगी हो ज़रूर बताएं कमेंट करके, डिसलाइक करने से अच्छा है दोस्तों मुझे बताएं कि मैंने क्या गलत बात बोली है, ताकि मुझे भी सीखने को मिले आप लोगों से। और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपसे किसी अच्छी वीडियो में। मैं हूँ आपके साथ हैदर अली शाह और आप देख रहे हैं चैनल एनिमल लवर्स पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।